हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अफजल ऑटोटेक। ये हमारी व्हील लोडर है PQ9360। ये गाड़ी में प्रॉब्लम थी, गाड़ी कड़कड़ा रही थी और पूरा रेस नहीं हो रही थी। तो पहले हम स्कैन करके बताएंगे। अभी फॉल्ट तो क्लियर हो गया इसका। मैं स्कैन करके हम आपको दिखाने वाले हैं इसको। पहले फॉल कोड जो आ रहा था उसका भी फ़ोटो मैं आपको दिखा दूँगा अभी। और अभी एक बार स्कैन कर लेते हैं और फिर ड्राइवर से भी हम बात करेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम थी पहले। तो हम मशीनरी पे गए और सेंसूब है और ये हमारा वचा इंजन है और इसको हम ऑटोमेटिक सेलेक्ट करेंगे। और ये हमारा वचाई, ये हमारा ऑटोमेटिक ले लेगा सब। ये जैसे कि आप देख रहे हो बहुत फास्ट काम कर रहा है हमारा इसके में। तो रीड DTC करेंगे हम। तो इसमें अब हमारा जो पहले था फ्यूल रेल प्रेशर का वो मैं आपको दिखाऊंगा अभी। वो भी क्लियर हो चुका है और अभी हमारे बस ये इंटेक के फोल्ड बच रहे हैं। जैसे कि ये ड्राइवर भाई, पहले क्या प्रॉब्लम आ रही थी भाई इसमें? ये रेस नहीं हो रही थी, बराबर रेस नहीं हो रही थी ना? हाँ नहीं। पहले भी बहुत से मैकेनिक आए थे, क्या काम कर रहे थे भाई लोग ने? वो उसने किया, थोड़ा नोजल खोल के देखा, ये सेम खोल के देखा, हाँ, तो नहीं हो गया। तो भी नहीं हुआ ना? नहीं, अभी कैसी गाड़ी है अभी? अभी ठीक है, अभी हो गया, एकदम मस्त हो गया, अभी चालू हो गया। अभी एकदम बराबर है? हाँ बराबर है, रेस बेस हो रहा है। जैसा कि गाड़ी में प्रॉब्लम थी, ये वॉश पम्प की स्विच भी ख़राब थी गाड़ी की, जैसे हमने चेक करे स्कैनर से फॉल कोड भी। और ये रेल प्रेशर स्विच, ये दो स्विच हमारी ख़राब निकली है गाड़ी में। और हमने नवी स्विच डाली अभी और हमारी गाड़ी ओके एकदम। तो हम आपको गाड़ी चालू करके भी दिखाने वाले हैं। तो हम गाड़ी स्टार्ट करके अभी देखने वाले हैं। रेस करो तो भाई, रेस हो रही है बराबर। अभी कैसी है गाड़ी? अभी ठीक है, और बराबर बना है। सब बराबर है।